Hi, good morning to you students. How are you? This is our English easy book. इसमें लास्ट टाइम मैम ने आपको बताया था वोवल साउंड ऑफ ए एंड वोवल साउंड ऑफ ई. आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ वोवल आई. ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं. इसमें क्या है? लुक, रीड एंड अंडरस्टैंड द शॉर्ट एंड लॉन्ग साउंड ऑफ वोवल आई. आई का हमें कौन कौन से साउंड देखना है, रीड करना है और अंडरस्टैंड करना है. मीन्स देखना है, पढ़ना है और समझना है इस चीज़ को. इसमें हम आई के दो साउंड होते हैं, लॉन्ग साउंड एंड शॉर्ट साउंड. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. IGHT, आइट. तो ये लॉन्ग साउंड है. इसका हम जब यूज़ करेंगे आई का GHT के साथ तो ये लॉन्ग साउंड बन जाएगा. ये देखिए लॉन्ग साउंड लिखा है यहाँ. ये देखिए NIGHT, नाइट. जब हम इसको पढ़ेंगे तो एन से न. ओके, ये हो गया आइट और एन लगा दिया तो नाइट. ओके, तो नाइट जब हमने नाइट बोला तो आई का साउंड कैसा निकला है? लॉन्ग. जब हम आई का यूज़ करेंगे GHT के साथ तो इसका लॉन्ग साउंड हो जाएगा. ओके, ये देखिए LIGHT, लाइट. एल से होता है ल. देखिए लाइट. ओके, जब हमने IGHT का यूज़ किया है तो इसका साउंड लॉन्ग निकला है मुंह से. लाइट. SIGHT, साइट. देखिए SIGHT, साइट. ये भी लॉन्ग निकला है मुंह से. अब देखिए IT का साथ में जब यूज़ करेंगे तो क्या होगा? साउंड शॉर्ट हो जाएगा. आई का जब हम यूज़ करेंगे सिंपल आई और टी का तो इसका साउंड शॉर्ट हो जाएगा. शॉर्ट मीन्स छोटा हो जाएगा. ओके, PIT, पिट. KIT, किट. देखिए मैम के मुंह से इसका साउंड शॉर्ट निकल रहा है. FIT, फिट. ओके, फिट. IND, जब IND का यूज़ साथ में करेंगे, आई के साथ N और D लगाएंगे तो इसका साउंड कैसा हो जाएगा? लॉन्ग. देखिए BLIND, ब्लाइंड. BLIND, ब्लाइंड. MIND, माइंड. ये देखिए मैम के मुंह से जब साउंड निकल रहा है तो इसका साउंड लॉन्ग हो गया है, बड़ा हो गया है. ओके, FIND, फाइंड. फाइंड. जब मैम ने फाइंड बोला है तो आई का साउंड IND का साउंड लॉन्ग निकला है. ओके, ये देखिए नेक्स्ट आई का ई के साथ जब आई और ई का एक साथ यूज़ करते हैं तो इसका साउंड कैसा हो जाता है? शॉर्ट. जैसे PIE, पाइप. छोटा हो गया ना, पाइप. DIE, डाई. डाई. TIE, टाई. ओके, ये साउंड छोटा हो चुका है. फिर से देख लेते हैं. हम काय का साउंड पढ़ रहे हैं अभी? आई का. ओके, हमको क्या करना है? इसको देखना है, रीड करना है और अंडरस्टैंड करना है, मीन्स समझना है. ये देखिए IGHT का जब साथ में यूज़ करेंगे तो इसका साउंड लॉन्ग बन जाएगा. नाइट, लाइट, साइट. जब हम आई और टी का साथ में यूज़ करते हैं तो इसका साउंड शॉर्ट हो जाता है. जब IT का साथ में यूज़ करते हैं तो इसका साउंड शॉर्ट हो जाता है. PIT, पिट. KIT, किट. FIT, फिट. और जब हम IND का साथ में यूज़ करते हैं तो वापस इसका साउंड कैसा हो जाता है? लॉन्ग. आई का साउंड कैसा बन जाता है? लॉन्ग. BLIND, ब्लाइंड. MIND, माइंड. FIND, फाइंड. एंड
जब आई का यूज़ हम ई के साथ करते हैं, आई और ई को एक साथ यूज़ करते हैं तो इसका साउंड कैसा हो जाता है? शॉर्ट। ये देखिए PIE पाई, DIE डाई, TIE टाई। ओके ऑल, आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है। ओके बाय, टेक केयर।